3.5 साल की बच्ची के साथ दुष्कर्म हुआ था। रेप एंड पोक्सो एक्ट उन्होंने फांसी की सजा सुनाई है। नमस्कार, हमारे खास कार्यक्रम आपकी आवाज में आपका बहुत स्वागत है। आपके साथ मैं श्वेता राजपूत। आपकी आवाज में हम आप ही से जुड़े मुद्दों को उठाते हैं और आपकी आवाज को दुनिया भर तक पहुंचाने का काम भी करते हैं। आज फतेहाबाद के टोहाना सदर क्षेत्र में 30 जून 2024 को एक 3 साल की बच्ची से हैवानियत कर उसका कत्ल कर दिया गया। ये वैश्याना करतूत में शामिल दोनों आरोपियों को फतेहाबाद के एडिशनल सेशन जज अमित गर्ग की कोर्ट ने आज फांसी की सजा सुनाई है। मामले में 1 साल बाद इंसाफ मिला है, लेकिन ये कोई पहला मामला नहीं था। मासूमों से खिलवाड़ की खबरें आम है। ऐसे मामलों में कठोर सजा भी समाज में मौजूद दरिंदों को डराती है। सवाल ये उठता है कि आखिर मासूमियत के इन दुश्मनों को जो हमारे समाज को दीमक की तरह खा रखे हैं, इनका इलाज क्या है? ऐसी मानसिकता ये कहां से लेकर आते हैं? कब और कैसे रुकेंगे ये दिल दहला देने वाले केस? आखिर कब तक न्यायालय के दर पर एक बेबस परिवार न्याय की गुहार लगाए भटकता ही रहेगा? यही है आज का मुद्दा। आप भी अपनी राय दे सकते हैं। हमारे नंबर पर आप फोन कीजिए जो आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश होगा और लगातार हम आपकी बात को दुनिया भर तक पहुंचाएंगे। उससे पहले खास रिपोर्ट। मेरा देश बदल रहा है, आगे बढ़ रहा है। ये स्लोगन आपने खूब सुना होगा, लेकिन क्या वास्तव में हमारे समाज में बैठे दरिंदों की सोच भी बदल रही है? दरअसल हरियाणा के फतेहाबाद में एक 3 वर्षीय मासूम बच्ची से रेप करने और उसकी हत्या करने के दोषियों को अदालत ने फांसी की सजा सुनाई है। साथ ही अदालत ने दोषियों पर 1,75,000 रुपए का जुर्माना भी लगाया है। मामले की सुनवाई फास्ट ट्रैक कोर्ट में हुई। ये फैसला न्यायाधीश अमित गर्ग की अदालत ने सुनाया। दोनों दोषी मुकेश गांव लालवाल और सतीश गांव कानाखेड़ा के रहने वाले हैं। 3.5 साल की बच्ची के साथ दुष्कर्म हुआ था और उसमें ऑनरेबल कोर्ट ऑफ श्री अमित गर्ग, एडिशनल सेशन जज, स्पेशल फास्ट ट्रैक कोर्ट रेप एंड पोक्सो एक्ट उन्होंने फांसी की सज़ा सुनाई है। जो लड़की 3.5 साल की थी, रेप के बाद उसका मर्डर कर दिया गया था और जो आरोपी मुकेश और सतीश को ऑनरेबल कोर्ट ने सेक्शन 363 और 34 में 7 साल और 25,000 रुपये जुर्माना, सेक्शन 366 में 10 साल और 50,000 रुपये जुर्माना, 302 में डेथ पेनल्टी प्लस 50,000 रुपये और सेक्शन 6 पोक्सो एक्ट में डेथ पेनल्टी प्लस 50,000 रुपीज़। और इस केस की पैरवी श्री ओम प्रकाश बिश्नोई, तत्कालीन डिप्टी डीए फतेहाबाद ने की थी, जो कि अब डीए प्रमोट हो गए हैं। तो ये जो केस था चिन्हित अपराध की श्रेणी में आता था और जो हमारे डायरेक्टर प्रोसिक्यूशन श्री संजय हुड्डा, उनके मार्गदर्शन में पिछले 4 महीनों में ये दूसरी फांसी की सजा है जो फतेहाबाद में हुई है। इन दोनों की दरिंदगी सुनकर आप भी अपना आपा खो सकते हैं। इन दोनों हैवानों ने बीते साल 30 जून की रात को पीड़िता के पिता के साथ मिलकर पहले तो शराब पी थी, जिसके बाद पीड़िता का पिता शराब पीकर सो गया और फिर सतीश और मुकेश अपनी मां के पास सोई हुई 3.5 साल की मासूम को उठाकर ज्वार के खेत में ले गए और वहां पर हैवानियत की सभी हदें पार कर दी और मासूम को सड़क पर बिलखता छोड़कर चले गए। सुबह जब लोग नींद से जागे तो लड़की खून से लथपथ मिली, जिसे आनन फानन में अस्पताल में दाखिल तो करवाया गया, लेकिन वो मासूम दुनिया को छोड़कर चली गई। उस मासूम को तो ये मालूम भी नहीं था कि उसके साथ क्या हो रहा है। आखिर उसका कसूर क्या था? बहरहाल दोनों दरिंदों को सजा जरूर मिल गई, लेकिन सवाल वही है कि आखिर ऐसी मानसिकता हमारे समाज में पैदा कैसे होती है, जो रिश्तों की मर्यादा को तो तार तार करती ही है, वहीं मासूमों से उनका बचपन भी छीन लेती है। आखिर कब लगेगी ऐसी हैवानियत पर विराम?
ब्यूरो रिपोर्ट, सूर्या समाचार। ये रिपोर्ट किसी को भी विचलित कर सकती है, लेकिन इसको लेकर सवाल कई खड़े होते हैं। और ये सवाल है, आखिर कैसे मासूम बचपन सुरक्षित होगा? ये पहला सवाल है आज का, क्योंकि सवाल बहुत है। और इसी में से एक सवाल ये भी, समाज में बैठे ऐसे हैवानों को कैसे पहचाना जाए, कैसे ऐसे लोगों की पहचान की जाए? आखिर ऐसी मानसिकता हमारे समाज में कैसे पैदा होती है? एक सवाल ये भी है, बहुत अहम सवाल है ये। क्या नशे पर रोक लगने से हैवानियत पर विराम लगेगा? ये भी एक सवाल है। इसके अलावा सवाल ये भी है कि समाज के लिए अभिशाप दरिंदों का क्या इलाज है? क्या इलाज किया जाए ऐसे दरिंदों का? न्याय प्रक्रिया कैसी हो जो नजीर बने, उसको लेकर भी सवाल उठते हैं। आपकी राय हम पहुंचाएंगे। क्या नए न्याय विधान बीएनएस से समाधान होगा? यह भी एक सवाल है। दिल्ली से रीना हमारी पहली दर्शक हमारे साथ जुड़ चुकी है। रीना, बहुत स्वागत है आपका हमारे खास प्रोग्राम में। आप अपनी राय दे सकती हैं। मैडम नमस्ते। मैम, मेरी भी एक 5 साल की बच्ची है और अभी तो स्कूल शुरू ही हुआ, उसका नर्सरी में जाती है। पर सच में इस तरीके के जो केसेस सामने आते हैं वो बहुत ज़्यादा डराते हैं, क्योंकि किसी मतलब हम अब जैसे वर्किंग भी हैं तो बच्चे को डे केयर में भी छोड़ना पड़ता है, उसे लाने ले जाने के लिए भी कोई और व्यवस्था करनी पड़ती है। और स्कूल भी है, स्कूलों में अब बच्चा कितना सुरक्षित है ये कैसे सुनिश्चित हो, तो बहुत मतलब पशुपेश में रहते हैं हम लोग भी, बहुत दुविधा रहती है। और जिस तरीके से केस एक के बाद एक सामने आते हैं, कभी किसी ने स्कूल में छेड़छाड़ की है या किसी ने बस में छेड़ दिया है, डे केयर में बच्चों के साथ ऐसा हो जाता है। और तो और घरों में भी सुरक्षित नहीं है, मतलब कभी रिश्तेदार के पास भी छोड़ा जाए तो कैसे छोड़ा जाए? मन में हमेशा एक घबराहट भी बनी रहती है। आपका मुद्दा भी आपने बहुत अच्छे सवाल उठाए हैं। अब तो मतलब इस तरीके के प्रोग्राम होते ही नहीं है टीवी पे जहां हम अपनी बात रख सकें। तो अब देखिए, मुझे मतलब इस विषय पे बात करते हुए भी घबराहट होती है। ये आप जो केस दिखा रहे हैं, मात्र मतलब 4 साल की बच्ची के साथ में ऐसा हुआ है, तो बहुत डर लगता है मैडम ऐसी चीज़ों से। और आप पुलिस से, प्रशासन से क्या कहें, जब अपने ही घर में बच्चे सुरक्षित नहीं होंगे, हम स्कूल भेजते हैं, स्कूल में सुरक्षित नहीं होंगे, तो अब वही बात है मैम, क्या ही बोलें, कैसे सुरक्षा सुनिश्चित हो, ये बहुत बड़ा सवाल है। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया रीना, आपने अपनी बात को रखा। और क्योंकि सवाल ये भी बनता है, देखिए लोग डरते हैं अपने बच्चों को बाहर भेजने से, तो डरते ही है। सवाल ये भी है देखिए कि लोग अपने घरों में भी दूसरे संबंधों पर कैसे विश्वास सके, क्योंकि जो मामले कई अधिकतर सामने आते हैं वो बेहद ही डराने वाले होते हैं। क्योंकि ज्यादातर जब बच्चों के साथ दुष्कर्म के या इस तरीके के मामले जो सामने आते हैं, उसमें कहीं ना कहीं कोई परिवार का ही सदस्य निकलता है। और उसको लेकर भी रीना ने भी, जो हमारी दर्शक है, उन्होंने भी अपनी बात को रखा। एक और दर्शक अभिषेक हमारे साथ जुड़े हैं। अभिषेक, क्या कहना है आपका? नमस्ते मैम। बस जी नमस्ते। ये मुद्दा ऐसा है कि ये किसी गांव, घर या प्रदेश की बात नहीं है मैम। ये मुद्दे तो देश के हर हिस्से में, आप हर एक गली छोड़कर जाएंगे तो ऐसी हैवानियत की एक कोई ना कोई कहानी जरूर देखने को मिल जाएगी। और ऐसी कहानी जो पूरी तरह से विचलित कर देती है। अफसोस इस बात का है कि मान लीजिए कि किसी की शादी नहीं हुई है तो वो अपनी बेटी या बच्ची का दुख नहीं जान सकता, लेकिन वो भी तो किसी का भाई तो है, किसी का बेटा तो है। ऐसे में इस प्रकार से किसी मासूम के साथ अत्याचार, अनाचार, दुराचार, तो कहीं ना कहीं ये पूरे समाज को मैम कलंकित करता है। किसी एक परिवार को नहीं, रिश्तों की मर्यादा तो बखूबी इस प्रकार की जब भी कोई घटना होती है तो तार तार होती है। हमने लगातार दिल्ली में इस तरीके का देखा किस प्रकार से दिल्ली में लोग आंदोलन किए, लेकिन सवाल वही है कि क्या कैंडल मार्च करने से या इस प्रकार से हमारी जो न्याय प्रक्रिया है सालों साल जो है तारीख पे तारीख पड़ती जाती है, ऐसे न्याय मिल पाएगा? लेकिन हम उम्मीद जरूर करते हैं कि कुछ ऐसा विधान इस पर देश की हमारी संसद या फिर कुछ ऐसी चीजें जरूर सामने आएंगी
जिससे जो न्याय प्रक्रिया है वो जी। आसान हो, और आसान होने के साथ त्वरित और कड़ी राय हो, बिल्कुल। जिससे इस प्रकार की जो हैवानियत है वो रुके, क्योंकि मासूमों को बचाना बहुत जरूरी है। बिल्कुल, बहुत जरूरी है मासूमों को बचाना। अभिषेक, बहुत शुक्रिया, आपने अपनी बात को रखा। सुनील भी कानपुर से हमारे साथ, हमारे एक दर्शक जुड़े गए हैं। सुनील, आपका क्या कहना है? बच्चों के साथ ऐसी हैवानियत की खबरें लगातार बढ़ती जा रही है, बाहर तो दूर, घर में भी इस तरीके की वारदातों को अंजाम दिया जाता है। जी मैम, मैं इसमें सबसे बड़ा मैं दोषी इस समय मैं कोर्ट को भी मान रहा हूँ, क्योंकि इलाहाबाद हाई कोर्ट ने अभी एक फैसला दिया था जिसमें संवेदनशील अंगों को छूना और पायजामे की डोरी तोड़ना और ऐसे कोशिश करने को उसको बलात्कार के दायरे में नहीं रखा। इससे क्या होगा कि समाज में जो दरिंदे हैं उनको और बढ़ावा मिलेगा। जी, ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका सुनील, आपने भी अपनी बात को रखा। तो लोग डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं, और जो घर के सदस्य जब इस तरीके की वारदात को अंजाम देते हैं तो पेरेंट्स भी इनसिक्योर हो जाते हैं। अब वो भरोसा करे तो किस पर करे, बहुत से सवाल पैदा होते हैं। ऐसे में जो बच्चे हैं, मासूम बच्चे, उनके साथ अगर कोई गलत हरकत करता भी है तो वो बता नहीं पाते हैं। बहुत सी बातें होती है, छोटे बच्चे अपनी बात को समझा नहीं पाते हैं, और अधिकतर जो मामले है वो कम उम्र के जो बच्चे हैं, मासूम बच्चे हैं, उन्हीं के साथ में होती है। इस तरीके की जो घटनाएं लगातार सामने आ रही है वो वाकई में शर्मनाक है, इंसानियत को शर्मसार करती है। साथ ही साथ देखिए, क्योंकि वो पेरेंट्स जो भरोसा करके अपने परिवारजनों पर अपने बच्चों को सौंपते हैं या फिर स्कूल में वो भेजते हैं, हम खबरें देखते हैं अलग अलग आती है। स्कूल में बच्चा जाता है, कहीं पर वैन ड्राइवर ने उसके साथ कुछ दुर्व्यवहार कर दिया है, कहीं टीचर ने कर दिया है। ये तमाम सवाल है कि आखिर मानसिकता उनकी कब सुधरेगी, कब लोग सुधरेंगे। और एक और दर्शक हमारे साथ जुड़े हैं, अनमोल हमारे साथ छत्तीसगढ़ से जुड़े हैं। अनमोल, आपका क्या कहना है इसको लेकर? जी मैम, मेरा कहना है कि पहले तो नशे पे रोक लगानी चाहिए, क्योंकि लोगों की मानसिकता जो है वो सबसे ज्यादा नशे से प्रभावित होती है। तो नशे पे रोक लगेगा तो उनकी मानसिकता पे भी रोक लगेगा, और इसका सबसे बड़ा कारण भी एक तरीके से नशा ही है, ताकि लोगों की मानसिकता जो है जल्दी खराब होने का कारण भी नशा ही है। तो नशे पे रोक लगना चाहिए मैम। ठीक है अनमोल, बहुत शुक्रिया आपका अपनी राय देने के लिए। तो लोगों का ये भी मानना है कि नशा जो लोग करते हैं वो भी ज्यादातर ऐसी वारदातों को अंजाम देते हैं। तो अगर नशा खत्म होता है, नशे को कम किया जाता है, तो ऑटोमेटिकली इस तरीके के जो अपराध है, चाहे बच्चों के साथ किए जाए या फिर बड़ों के साथ दुष्कर्म की जो घटनाएं लगातार तेजी से सामने आती है, उस पर रोक लगेगी, रुकेंगे, इस तरीके के मामले खत्म होंगे। नशा भी एक बहुत बड़ी वजह है ऐसे मामलों में, और अब लोग मानते भी है। तो तेजी से नशे को लेकर काम भी हालांकि किया जा रहा है। सरकार की तरफ से तमाम तरीके के अभियान चलाए जाते हैं नशे की रोकथाम को लेकर। हालांकि नशा एक बहुत बड़ी वजह है जो उकसाता है इंसान को ऐसे गलत तरीके के अपराध करने के लिए। और बच्चों के साथ जब इस तरीके की घटना होती है तो वाकई में सभी के सर झुक जाते हैं, शर्मसार हो जाते हैं जब मासूम बच्चों के साथ ऐसी हैवानियत की जाती है। एक 2 साल की मासूम, एक 3 साल की मासूम, उसके साथ रेप किया जाता है, उसकी हत्या कर दी जाती है। आप सोचिए कितना ज्यादा उस इंसान में क्रूरता भरी होगी जो एक बच्चे के साथ इस तरीके की हैवानियत को अंजाम देते हैं। लेकिन बहुत से सवाल खड़े होते हैं अब, क्योंकि बच्चों के साथ इस तरीके की खबरें लगातार बढ़ती जा रही है। बच्चों के साथ जो गलत तरीके के व्यवहार किए जाते हैं उसको लेकर लगातार मामले बढ़ रहे हैं। बहुत से सवाल हैं कि आखिर ये जो मासूम बच्चे हैं हम उनको कैसे सुरक्षित रख सकते हैं। अपने घर में हम बच्चे को नहीं बैठा कर रख सकते हैं, बच्चे को बाहर भी जाना होगा, खेलना कूदना होगा, उसके लिए, उसके अच्छे फ्यूचर के लिए, उसकी पढ़ाई के लिए हमें उसको स्कूल भी भेजना होगा। लेकिन जब वो स्कूल जाता है, एक खबर आती है कि ड्राइवर ने उसके साथ गलत हरकत कर दी, एक खबर आती है कि एक टीचर ने उसके साथ कर दी। जहां पर गुरु माना जाता है, गुरु को भगवान माना जाता है, वही इस तरीके की हरकत बच्चों के साथ कर देते हैं। वे पेरेंट्स किस पर भरोसा करें। और उसके बाद आप देखिए, पेरेंट्स अगर अपने किसी संबंधी को, अपने बच्चे को सौंप कर कहीं बाहर भी जाते हैं या कोई मिलने जुलने वाला भी आता है, ऐसी भी खबरें सामने आती है जो परिवार के लोग ही गलत हरकत कर देते हैं। सीमा मेरठ से हमारी दर्शक हमारे साथ जुड़ी हुई है। सीमा, क्या आपकी राय है?
जी मैम, मैं ये कहना चाहती हूँ कि कोर्ट ने जिस तरह से फैसला लिया है ये बहुत ही अच्छा फैसला है। इससे कहीं ना कहीं मैसेज जाएगा, लोगों में एक डर पैदा होगा। और मैम मुझे लगता है कि लोगों में डर पैदा होना, खौफ पैदा होना कानून के प्रति, पुलिस के प्रति बहुत ज़रूरी है। तभी ऐसे मामलों पर रोक लगेगी और मानसिकता में सबसे ज़्यादा सुधार होना ज़रूरी है, तभी इस तरह के मामलों में कमी देखने को मिलेगी। ठीक है सीमा, बहुत शुक्रिया आपका, आपने अपनी बात को रखा। क्योंकि ये जो फतेहाबाद वाला मामला सामने आया है पिछले साल की ये खबर है और अभी क्योंकि 9 महीने की बीते के है, अभी इंसाफ मिला है। एक छोटी सी बच्ची जिसको अभी कुछ भी नहीं पता था, शायद जिसने दुनियादारी को अभी देखा भी नहीं था, उसके साथ इस तरीके की हैवानियत को अंजाम दिया जाता है। अब दोषी करार दिया गया है और सजा का ऐलान हुआ है। फांसी की सजा 2 दोषियों को दी गई है। खास मेहमान हमारे साथ जुड़ चुके हैं, कोपल हमारे साथ जुड़े हैं, मनोचिकित्सक है। आपका बहुत स्वागत है सूर्य समाचार पर। थैंक यू। देखिए, बच्चों के साथ कोपल जी इस तरीके की जब घटना होती है तो वाकई में हमें ऐसे शर्मसार होने का सच में मौका मिलता है, क्योंकि यही वो लोग हैं हमारे बीच में मौजूद जो ऐसे बच्चों के साथ इस तरीके की हैवानियत को अंजाम देते हैं। आखिर कैसी मानसिकता वाले ये लोग हैं, क्योंकि आप अच्छे से मानसिकता को समझते भी हैं। जी देखिए, हाँ जी, हेलो जी, कोपल जी आपकी आवाज आ रही है? मेरी आवाज आ रही है? हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। देखिए, जो आपका सवाल है कि कैसे मनोस्थिति होती है ऐसे लोगों की, तो इसमें देखिए क्रिमिनल एलिमेंट्स तो सोसाइटी में बहुत सारे हैं। अब एक चीज होती है किसी का स्वभाव कैसा होता है, किसी की पर्सनालिटी कैसी होती है। अब इसमें बहुत सारी चीजें हैं जो हमारा टेम्परामेंट या हमारी पर्सनालिटी बनाते हैं। काफी बार कई लोगों में क्या होता है कि जिन्होंने बचपन से ही बहुत ज्यादा वायलेंस सहा है, वायलेंस देखा है, अपने घर पे और लोगों का अत्याचार हुआ देखा है, चाहे वो फिजिकल अब्यूज हो, इमोशनल अब्यूज हो, तो वो लोग ऐसा करने से डरते नहीं है। और जब घर के ही अंदर ऐसी चीजें होती हैं या आस पड़ोस में ऐसी चीजें होती हैं और पता है कि इसकी रिपोर्टिंग नहीं हो रही है, इसके लिए कोई सजा नहीं मिल रही है, तो लोग और दबंग हो जाते हैं और उनको लगता है कि हम कोई भी ऐसा कार्य करेंगे तो हमें भी कोई कुछ कहेगा नहीं, हम पे कोई उंगली नहीं उठाएगा। और बच्चे जो होते हैं वो सॉफ्ट टारगेट होते हैं, क्योंकि कई बार बच्चे जो है अपनी मन की बात और किसी को बता नहीं पाते हैं, अपनी मन की स्थिति समझ भी नहीं पाते हैं। काफी समय अगर छोटे छोटे बच्चों के साथ ऐसी दर्दनाक हादसा होता है तो उसको समझने में भी उन्हें समय लगता है, उसके बारे में बोलने में भी डर लगता है। इसके साथ में कुछ लोगों को ऐसी भी दिक्कतें होती हैं जिसमें ना उनको डर नहीं लगता किसी और की राइट्स वायलेट करने में, किसी और को परेशान करने में, किसी और को धोखा देने में। तो ऐसे जो लोग होते हैं जिनके अंदर ऐसी पर्सनालिटी ट्रेट्स होती हैं, ऐसा स्वभाव होता है, उनको कोई इस बात का गिल्ट भी नहीं होता, पछतावा भी नहीं होता, और ऐसे लोग ज्यादातर इन चीजों में आकर्षित होते हैं और ऐसा कार्य करते हैं। अच्छा कोपल जी, ऐसे लोगों की पर्सनालिटी जो होती है, क्या हम उनको पहचान सकते हैं कि आखिर उनके मन में इस तरीके की घटना चल रही है? क्या कोई पहचान हो सकती है? अगर मान लीजिए घर के जो सदस्य हैं उनको ही अगर कुछ संदेह उन पर होता है किसी भी उनकी हरकत को लेकर, किसी भी चीज को लेकर? देखिए, ऐसे जो लोग होते हैं वो शुरुआत से जब वो छोटे भी होते हैं, जैसे 10-12 साल के, है ना, तो अक्सर क्या करते हैं, ये चोरी चकारी में होते हैं, दूसरों का सामान ले लेते हैं, दूसरे का सामान खराब करने पे तुल जाते हैं, जैसे छोटे बच्चों को मारना, जानवरों को मारना, आग लगा देना, ऐसी ऐसे कुछ सिचुएशंस होती हैं जो छोटेपन में भी इनके अंदर होती हैं। तो ये सब चीजें पहचानी जा सकती है। इनको कंडक्ट डिसऑर्डर बोलते हैं बचपन में, और बाद में जब 18 साल की उम्र से बड़े हो जाते हैं एंटी सोशल पर्सनैलिटी डिसऑर्डर होता है। तो ये सब उसी बीमारी के लक्षण है। इनको कुछ बुरा नहीं लगता किसी और का बुरा करने में। इनको ये बहुत चालू किस्म के होते हैं, बहुत चालाक होते हैं, अपनी बातों में लोगों को मोह लेते हैं बहुत आसानी से, अपनी बातों से प्यारी मीठी बातें करते हैं, फिर लोगों को कन्विंस कर लेते हैं कि आप हमारे हिसाब से काम करें, जिसमें अल्टीमेटली इनका फायदा होता है। तो इजीली किसी को भी ये मैनिपुलेट कर सकते हैं। ये कुछ तरीके हैं। साथ ही साथ घर का एनवायरनमेंट कैसा है, स्कूल में एनवायरनमेंट कैसा है, कैसी अपब्रिंगिंग रही है, कैसे लोगों के साथ दोस्ती है, इन सब चीजों से भी बहुत फायदा पड़ता है। सब चीजें फर्क पड़ता है। इन लोगों को महसूस नहीं होता कि हम क्या कर रहे हैं, कि एक मासूम बच्चे के साथ इतनी घटिया हरकत हम कर रहे हैं? इनको क्या कुछ भी महसूस नहीं होता अंदर से भी?
देखिए, ये एक बहुत ही स्पेसिफिक आंसर नहीं है इस सवाल का, क्योंकि हर इंसान अलग किस्म का होता है ना। अब किसको कितना पछतावा हो रहा है ये बात क्वांटिफाई करना मुश्किल है, और पछतावा जो है वो टाइम टू टाइम भी बदल जाता है। तो ज्यादातर जो ऐसे लोग होते हैं जो बच्चों के साथ ये काम करते हैं, उन्हें परेशान करते हैं, उनको ज्यादातर कोई इसमें गिल्ट नहीं होता, ज्यादातर उनको इससे खुशी मिलती है, अच्छा लगता है, इसलिए वो इसकी तरफ आकर्षित होते हैं। ठीक है कुपल जी, आप बने रहिए। हाँ जी, आप बने रहिए, हम इस पर चर्चा भी कर रहे हैं। दर्शक भी लगातार क्योंकि हमारे साथ जुड़ रखे गए, टीवी स्क्रीन पर नंबर फ्लैश हो रहा है, आप भी हमें कॉल करके अपनी राय बता सकते हैं। एक दर्शक लखनऊ से पारुल हमारे साथ जुड़ी है। पारुल, क्या कहना है आपका? मैडम, मेरा ये कहना है कि ये जो मामला आप दिखा रही हैं और सजा जो कोर्ट के द्वारा दी गई है ये बहुत अच्छी है, लेकिन समय बहुत लंबा हो गया। देखिए 2022 का आप बता रही हैं कि ये घटनाक्रम है और 3 साल बाद सजा मिलती है, पीड़ित परिवार बहुत परेशान होता है। तो हमारा सुझाव तो यही है कि ऐसे मामलों में जल्दी कार्रवाई होनी चाहिए, इतना लंबा इंतजार नहीं करना चाहिए पीड़ित परिवार। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका पारुल, अपनी राय आपने दी हमें। एक और दर्शक हमारे साथ जुड़े हैं, गौरव जुड़े हैं बुलंदशहर से। गौरव, क्या है आपकी राय इस पूरे मुद्दे को लेकर? देखिए श्वेता जी, सबसे पहले आपके चैनल का धन्यवाद कि आपने इतना अच्छा मुद्दा उठाया जी। और दूसरी बात यह है कि देखिए सबसे ज्यादा जो इस तरह के जो अपराध समाज में बढ़ रहे हैं वो इसलिए बढ़ रहे हैं क्योंकि हमारे संविधान में क्या है कि इस तरह के जो अपराध होते हैं उस पर कोई कार्रवाई नहीं होती। और दूसरी बात यह है कि जो हमारा जो ऐसी कानून व्यवस्था है कि इसमें अगर कोई इस तरह का अपराध होता है तो सजा नहीं मिल पाती। और तीसरी बात यह है कि जो नैतिक शिक्षा का जो एक मोरल होता है वो बहुत डाउन चल रहा है। तो इन सारे तीनों कामों पर काम होना चाहिए और उसके बाद ही हम सोच सकते हैं कि इस तरह के जो अपराध है उसको रोक लगेगी। जी ठीक है गौरव, बहुत शुक्रिया, आपने अपनी बात को रखा। तो सवाल कई है और खास मेहमान हमारे साथ मनोचिकित्सक गोपाल जी हमारे साथ जुड़ी हुई है। गोपाल जी देखिए, क्योंकि नशे को भी एक इस कोई मुद्दा माना गया है, कारण माना गया है कि वजह बहुत बड़ी नशे को भी मानते हैं कि जो लोग नशा करते हैं वो अपराध की तरफ जाते हैं और ऐसी जो आपराधिक वारदातें हैं उसको अंजाम देते हैं। इस पर आप क्या कहेंगे? चलिए, कई सवाल हैं आज, क्योंकि हमने ये मुद्दा इसलिए उठाया है, फतेहाबाद से एक खबर सामने आई है, एक मासूम बच्ची जिसने अभी कुछ देखा नहीं था, उसके साथ हैवानियत की जाती है, उसके साथ दुष्कर्म किया जाता है, हत्या उसकी कर दी जाती है, लेकिन अब दोषी करार देने के बाद कोर्ट ने दोनों दोषियों को सजा का ऐलान किया है, आजीवन कारावास का, और साथ ही माफ कीजिएगा दोनों को फांसी की सजा का ऐलान किया गया है। और ये बहुत बड़ा सवाल भी है कि अगर बच्चों के साथ लोगों की भी यही राय है कि इस तरीके की अगर वारदात को अंजाम दिया जाता है तो फिर आगे ऐसे ही कठोर कदम उठाए जाते हैं तो लोगों में एक डर का माहौल भी पैदा होगा। इस तरीके की घटना को अंजाम देने से पहले इस तरीके के लोग, ऐसे अपराध करने वाले लोग 100 बार सोचेंगे कि आगे हम ऐसा करें या ना करें। हम रोज हाजिर होंगे आपके इन्हीं मुद्दों के साथ और आपकी आवाज को उठाएंगे, दुनिया भर में सुनाएंगे आपकी आवाज को। फिलहाल मुझे इजाजत दीजिए, नमस्कार। 3.5 साल की बच्ची के साथ दुष्कर्म हुआ था। रेप एंड खूबसूरत उन्होंने फांसी की सजा सुनाई है।